ओ नो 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 नो, ये क्या हो गया? अरे नहीं यार, हमारे हेलीकॉप्टर तो क्रैश हो गए। ओ नो, अब हमारी हेल्प कौन करेगा यार? ओ वाओ, ये देखो कितना प्यारा सा बेबी। ओ नो, ये देखो, ये तो स्नेक है, मुझे भी मार रहा है, मेरा बेबी को मार लेगा, मुझे एक जुगाड़ करना पड़ेगा। वाओ, ये देखो इतना बढ़िया ट्रक है हमारे पास। ओ वाओ, ओके, अब इसमें हमारा बेबी को मैं लोड कर देता हूँ। बेबी आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ओ स्नेक, तू हट जाओ ना, तुझे मारूंगा मारूंगा। ये देखो मैंने इसको मार दिया। ओके, अब इस ट्रक को लेके मैं स्नेक के ऊपर होके जाऊंगा। जाओ, बेबी बहुत खुश हो गया। बेबी को मैं स्कूल लेके जा रहा हूँ। जाओ जाओ। वाओ, अरे अरे, ए बेबी क्यों नीचे आ गया? बेबी ऊपर उठ जाओ, यहाँ पर रुको। तुम्हारा स्कूल ये देखो, स्कूल तो खुला हुआ है मुझे लग रहा है, देखता हूँ मैं। अरे मास्टर भी आया हुआ है। बेबी नीचे उतर जाओ और तुम्हारे स्कूल पर बैठ जाओ। वाओ, ये देखो स्कूल के पास। अरे इधर हाल क्या कर रहा है? ये देखो, इस डोर को ओपन करना चाहता है। हाल जाओ अंदर। ओ नो, हाल रुको, इधर ये क्या है? इसको बाहर करते हैं। ओ वाओ, ये तो छोटा भीम है। ये देखो ढोलक बजा रहा है, बजाओ। और ये क्या है? अरे इसको भी बाहर करना पड़ेगा। वाओ, ये तो ट्रेन है। अरे ये देखो हमारे पास एक ट्रक है, इसमें हम लोड कर देते हैं और ट्रक चलो जाओ। ये देखो, ये तो ट्रेन का पट्टिया है। वाओ गाइस, तो इसमें हम इस ट्रेन को छोड़ेंगे। यहाँ पर पहले हम इसको यहाँ रखेंगे और इधर देखो और एक ट्रेन का इंजन, इसको भी यहाँ रखेंगे। ये देखो कनेक्ट हो गया। अब इसको हम ऑन करेंगे। वाओ, ये देखो कितना प्यारा सा ट्रेन हमारे इस पट्टी पर चल रहा है। अब चलो हमारा ट्रक, अरे पीछे आ जाओ, ट्रक को लेकर चलता हूँ मैं कहीं पर। चलो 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 चलो। वाओ, ओह नो, पक्षी ऊपर उठना चाहता है इसके बच्चे के पास। तो एक काम करता हूँ, मैं बच्चे को नीचे कर देता हूँ और पक्षी को ऐसे यहाँ पर रखते हैं और इधर हमारा ट्रक भी आ गया। चलो वाओ। एक काम करता हूँ, पक्षी को यहाँ रखता हूँ और इसके बच्चे यहाँ पर रख लेता हूँ, तो पक्षी भी देख पाएगा। चलो वाओ। ओह नो, अरे ये तो जेसीबी लग रहा है मेरे को, बहुत प्यारा सा जेसीबी। ये क्या कर रहा है? इस ट्रक को लोड कर रहा है। यहाँ पर देखो थोड़ा सा मिट्टी दे दिया। अब चलो यहाँ पर मैं भी लोड करने के लिए मदद करता हूँ। वाओ, अब चलो यहाँ से और लेके मैं फिर से डाल देता हूँ। अब फिर से लेते हैं और यहाँ पर रखते हैं। वाओ गाइस, ये देखो पूरा ट्रक लोड हो चुका है। चलो, ओह नो, हमारा ट्रक तो फंस गया। अभी हम जेसीबी से मदद लेते हैं। जेसीबी आ जाओ और हमारे ट्रक को थोड़ा खींचो। अरे अरे, ट्रक उठ रहा है। ओह नो, फिर से नीचे जा रहा है। जाओ। ओह नो, अरे इधर ये क्या चल रहा है गाइस? हाल देखो खड़ा होके यहाँ पर बेबी को देख रहा है और बेबी को इतना लंबा सांप, ये देखो इसका हैंड पकड़ रखा है इधर से। और एक स्नेक, अरे नो, बहुत डेंजर है। ये देखो इसको भी मार रहा है। तो अभी हमें इस हाल को उठाना पड़ेगा और स्नेक को मारना पड़ेगा। मारो स्नेक को, मारो इसको भी मारो। ओके, बहुत बढ़िया हाल, थैंक यू। अरे तुम यहाँ बैठ जाओ और बेबी को मैं उठा देता हूँ। बेबी को यहाँ पर बिठा देता हूँ और आप यहाँ पर दोनों स्नेक को हमें इसमें डालना पड़ेगा और इसके ऊपर हमारा ये देखो ट्रक आप मिट्टी जोड़ेगा। छोड़ो। वाओ, आप बेबी को इलाज करना पड़ेगा, डॉक्टर के पास जाना चाहिए। जाओ, बेबी चला गया। ओहो बेबी, तुम ये क्या कर रहे हो? ओहो, तुम तो एलिफेंट के ऊपर बैठे हुए हो। हाथी की सवारी करोगे क्या? चलो तुमको हाथी की सवारी कराएंगे। वाह, बहुत बढ़िया। और हाथी की सवारी कर लो। बस करो, तुम अब नीचे उतर जाओ और जो अपनी कुर्सी पर बैठो, नहीं तो चोट खा जाओगे। ओहो, ये क्या? यहाँ तो पंछी है। जाओ पंछी, तुम आसमान में उड़ के चले जाओ। जाओ जाओ, यहाँ से उड़ते आसमान में चले जाओ। ओहो, ये क्या बेबी? चलो तुमको कुर्सी पर बैठाएंगे। तुम बहुत प्यारे बेबी हो, बैठो कुर्सी पर। वाह, वेरी नाइस, कितने प्यारे लग रहे हो। ओहो, ये क्या? केजीएफ वाली गाड़ी। वाह, तुम्हारे पास तो केजीएफ वाली गाड़ी है। ओहो, ये क्या? डॉल। वाह, तुम दोनों कितने प्यारे लग रहे हो साथ में। ओहो, ये क्या? ये कौन सी व्हीकल्स है? ओह नो, ये किसका टायर दिख रहा है? चलो खुदाई करके देखते हैं। चलो मिट्टी हटाते हैं आगे से, और मिट्टी हटाओ और मिट्टी हटाओ हटाओ हटाओ। ओहो, ये क्या? ओहो,
वाह, ये तो मॉन्स्टर कार है। वाह, कितनी प्यारी लग रही है। चलो इसको यहाँ रखेंगे। 3 व्हीकल्स, 1 2 3। वाह, बहुत बढ़िया। ओह, ये क्या, इतने सारे हेलीकॉप्टर। चलो इसको उड़ा के लेकर चलेंगे। चलो हेलीकॉप्टर, चलते रहो चलते रहो चलते। ओह नो, रुको रुको रुको, ये क्या, ओह नो, ये क्या, ट्रक को क्या हो गया है। ओह नो, ये क्या, ट्रक तो पलट गई है। ये देखो, इसका टायर तो ऊपर हो गया है। ओहो वाह, इतनी प्यारी जेसीबी है। चलो जेसीबी, मेरे ट्रक को सीधा कर दो। वाह, कितनी प्यारी जेसीबी लग रही है। चलो जेसीबी सीधा करो। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, सीधा करो जेसीबी, सीधा करो। वाह, वेरी नाइस। और सीधा कर दो। वाह, ओह नो, ये क्या, ओह नो, इस पर तो एलिफेंट लोडिंग थी। ओह नो, चलो पहले इसको एलिफेंट पर लोडिंग कराएंगे। आ जाओ एलिफेंट, आ जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। ओह, ये क्या, एक और एलिफेंट। जाओ ट्रक, तो मेरे एलिफेंट को लेकर चले जाओ। कितने प्यारे प्यारे एलिफेंट है। जाते रहो जाते रहो। वाह, वेरी नाइस। ओहो, ये क्या, थैंक यू जेसीबी, थैंक यू सीधा करने के लिए। ओह, ये क्या है, ये तो बुलेट ट्रेन है। और ये क्या, ओह नो, ये तो स्पाइडरमैन है। तुम किसको गोली मार रहे हो। ओह नो, ये क्या, लंबे कान वाले जानवर को। ओह नो, ये क्या, इतने सारे जानवर। ओह नो, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो ट्रेन की पटरियों पर। ओह नो, तुम लोग यहाँ से चले जाओ, नहीं तो स्पाइडरमैन गोली मार देंगे। ये देखो, 2 ट्रक आई है। जाओ तुम लोग यहाँ से चले जाओ। जाओ, पहले तुमको इस पर लोडिंग कराएंगे। वाह, कितनी प्यारी ट्रक है। ओहो, ये तो व्हाइट कलर का है। ओह, ये क्या, सुपर बाइक। चलो तुमको सुपर बाइक पर लोडिंग कराएंगे। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या, और एक जानवर है। चलो तुमको यहाँ लोडिंग कराएंगे ट्रक पर। वाह, तुम तो कितने प्यारे लग रहे हो। ओहो, ये क्या, एक और है। जाओ जाओ, तुमको यहाँ लोडिंग कराएंगे। वाह, जाओ बाइक लेकर चले जाओ। जाओ जाओ। वाह, वेरी नाइस। ओहो, ये क्या, ट्रक। जाओ ट्रक, तुम भी लेकर जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या, कितनी प्यारी बुलेट ट्रेन है। चलो अपने बुलेट ट्रेन को चलाएंगे। जाओ बुलेट ट्रेन, यहाँ से चले जाओ। जाओ जाओ। वाह, वेरी नाइस, कितनी प्यारी ट्रेन लग रही है। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या, ट्रैक्टर। ओह नो, ट्रैक्टर, तुम ये क्या कर रहे हो। नीचे उतर जाओ, ट्रैक्टर नीचे उतरो। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या, वाह, ये कितनी प्यारी ट्रक है, छोटी वाली ट्रक। जाओ ट्रक, तुम यहाँ से चले जाओ, नहीं तुम चोट खा जाओगे। जाओ जाओ जाओ। वाह, ओहो, ट्रैक्टर। वाह, कितना प्यारा ट्रैक्टर है। ऐसे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दिया करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।